वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें ज़रा। गाइस मेरा नाम है नायाजी और ये मेरा टाइपिंग का पहला टेस्ट है। अच्छा, मैंने एक आपसे सवाल भी पूछना है नायाजी। आप मुझे ये बताओ कि कंप्यूटर में जो नीचे नीले रंग की पट्टी होती है उसे क्या कहा जाता है? टास्क बार। टास्क बार? पक्की बात है? ठीक है, अब स्टार्ट कर दें, लिखना स्टार्ट कर दें जी। शाबाश। अभी हम देख लेते हैं कि आप लिख क्या रहे हैं। मैं अब ये बताऊंगा। शाबाश शाबाश शाबाश। जी कंप्लीट हो गया आपका, बस थोड़ा सा रह गया है। अच्छा जी 31। वेरी गुड बच्चे, शाबाश। आपकी स्पीड तो बहुत अच्छी आई है। अनाया सीम, कितनी देर हुई है आपको टाइप करते हुए अभी? कितने दिन? 11-12 दिन लग गए होंगे। 1 मिनट में किया आपने? हाँ, गुड। शाबाश शाबाश शाबाश।